पकड़म पकड़म तिकड़म तम। उस लड़की ने मार दिया गोली लड़के को, लड़की ने मार दिया गोली लड़की को। फिर लड़की ने कम से दिखाया, फिर लड़की बच गई। फिर आया इंडिया के आगे, इंडिया में तो डांस करने लगा। जाके वो लड़का या फिर वो दोस्तों को कहा, तो नीचे रखे नाचने लगे। और वो लड़की ने डांस लगाया।